So J transform of discrete signal x of n 1, 2, 3, 4. So did you discrete time signal? Discrete time signal. So how to find out x of z? That is x of z is equal to n is equal to minus infinite to plus infinite x of n z to the power minus n. This is the formula, and you know that what is mod z. Mod z is equal to x square plus y square root over is nothing but what? Radius of a circle. So how to find out? Now see, first calculate the range of n. First calculate the range of n. So now you see, suppose your x of n is equal to 1 1 0 minus 1 0 1. Suppose x of n. So how to calculate? Now arrow marks indicates your origin. Then this is n is equal to 1 2, then minus 1 minus 2. Understood? So the range is starting from what? -2 to 3. Now we simply replace this into your formula. X of z is equal to n is equal to -2 to +3 x of n z to the power minus n. Now you put all the values of n. First value is equal to -2, that is x of -2, z of -2, plus x of -1, z of -1, plus then what? 0, x of 0, z to the power 0, plus x of 1, z to the -1, plus x of 2, z to the power -2, plus x of 3, z to the power -3. Now you put the value. X of 2 is equal to how much? 1. 1 z to the -1 plus 1 plus x of -1 again 1. So 1 into z to the plus 1 plus x of 0 is 0. 0 into z to the 0 plus x of 1 is minus 1. Minus 1 into z to the power how much? Z to the power minus 1 plus x of 2 again 0. 0 into z to the minus 2 plus x of 3 again 1. 1 into z to the power minus 3. Then after what you do, you simply put the values. Z square plus z to the power 1 plus 0 plus minus z to the power minus 1 plus 0 plus z to the minus 3. So you get a value z square plus z minus z inverse plus z to the minus 3. This can be written as z square plus z minus 1 by z. Z inverse is equal to how much? 1 minus 1, 1 by z plus 1 by z cube is your answer. So in this way you can find out the z transform of discrete signals. Now the important part is how this x of z is valid. How this x of z is valid. So this is जैसे कि आपको पता है x of z जो भी आप ट्रांसफॉर्म निकाल रहे हो उसका एक रीजन होता है जिस रीजन में वो काम करता है और जिस रीजन में वो काम नहीं करता है. जिस रीजन में काम करता है वो रीजन वैलिड होता है. जिस रीजन में काम नहीं करता है वो रीजन वैलिड नहीं होता है. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अगर हम x of z निकाल रहे हैं, इफ यू वांट टू फाइंड आउट x of z, तो ये किसके वैल्यू के ऊपर डिपेंड कर रहा है?
it depends upon what value of z. z के value के ऊपर ही क्या कर रहा है, depend कर रहा है. तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है z का value, z values for which x of z क्या आएगा, x of z finite आएगा. Similarly, z values for which x of z क्या आएगा, infinite आएगा. दो type का value आ सकता है, एक finite आ सकता है, एक infinite आ सकता है. तो इसलिए ये दो region में हमने इसको convert कर दिया, दो region में. एक रीजन में क्या आएगा, x of z फाइनाइट आएगा. एक रीजन में क्या आएगा, x of z इनफाइनाइट आएगा. तो इसलिए हमने क्या किया, इसको दो रीजन में बांध दिया. जैसे कि सपोज ये आपका एक रीजन है, दिस वन इज योर रीजन. इसको हमने दो रीजन में बांध दिया. तो एक में क्या आएगा, x of z फाइनाइट. एक में क्या आएगा, x of z इनफाइनाइट. तो ये दो रीजन आ गया, इसका हमने नाम दे दिया. दिस रीजन में x of z फाइनाइट आएगा, उसी रीजन को हमने बोल दिया ROC, दैट इज रीजन ऑफ कन्वर्जेंस. सो ये रीजन ऑफ कन्वर्जेंस क्या है ना, ये ऐसी टाइप का रीजन है जिसमें x of z क्या आएगा, फाइनाइट आएगा. x of z फाइनल आएगा मतलब जो भी आप x of z ये फॉर्मूला डाल के काम कर रहे हो, कौन सा फॉर्मूला, ये जो फॉर्मूला n इज इक्वल टू माइनस इनफिनिट x of n z टू द माइनस n, ये अगर कैलकुलेट करोगे इसमें ये सारे वैल्यू डाल के जैसे हमने प्रीवियसली कैलकुलेट किए, तो ये अगर फाइनाइट आता है, ठीक है ना, तो किस रीजन में आएगा, वो आर ओ सी में आएगा. तो उसका मतलब है सारे जेड का वैल्यू के लिए इन्फाइनाइट आएगा, सारे जेड का वैल्यू के लिए फाइनाइट आएगा, नहीं. तो हमने जो कैलकुलेशन किया, कुछ जेड का वैल्यू के लिए फाइनाइट आएगा, कुछ जेड का वैल्यू के लिए इन्फाइनाइट आएगा. तो जो भी जेड का वैल्यू फाइनाइट में आएंगे वो किस में रहेगा, इस आर ओ सी में आएगा. तो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ आर ओ सी नाउ, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ आर ओ सी, दैट इज रीजन ऑफ कन्वर्जेंस ना. In this region, we placed the values of z, for which x of z. For which x of z attains a finite value. तो z का ये रीजन में कौन सा वैल्यू रहेगा, z का ना, z का दो वैल्यू रहेगा जिसके लिए x of z क्या होगा, फाइनाइट होगा. आज एन एग्जाम्पल, आपका प्रीवियस केस में क्या आया था, यही आंसर आया था प्रीवियस केस में, z square plus z minus 1 by z plus 1 by z cube. तो इसका ये हो गया आपका x of z, ये आया था आपका previous result. तो हम देखेंगे इसका ROC निकालेंगे, इसका ROC क्या क्या होता है. देखो तो आप क्या करोगे, z का वैल्यू डालोगे, z इज इक्वल टू 1 डालोगे. देखो z इज इक्वल टू 1 डालने से 1 स्क्वायर प्लस 1 माइनस 1 बाई 1 प्लस 1 बाई 1 क्यूब. तो ये क्या आता है, ये एक फाइनाइट वैल्यू आता है. इज इक्वल टू डालने से भी फाइनाइट आएगा, 3 डालने से भी फाइनाइट आएगा. मगर अगर मैं z इज इक्वल टू 0 डाल देता हूँ, देखो क्या होता है, z इज इक्वल टू 0 डालने से क्या होता है, 0 स्क्वायर प्लस 0 माइनस 1 बाई 0 प्लस 1 बाई 0. तो ये जो 1 बाई 0 आया,
इसका वैल्यू क्या आ गया है? इन्फाइनाइट। तो z इज इक्वल टू जीरो के लिए x सब z क्या आया? इन्फाइनाइट आया, ठीक है ना। और एक वैल्यू के लिए भी इन्फाइनाइट आएगा, जैसे कि मैंने डाल दिया z इज इक्वल टू इन्फाइनाइट। अगर z इज इक्वल टू इन्फाइनाइट डालूंगा तो x सब z क्या हो जाएगा? इन्फाइनाइट स्क्वायर प्लस, यहाँ पर z के जगह क्या डालोगे? इन्फाइनाइट। इन्फाइनाइट स्क्वायर प्लस इन्फाइनाइट माइनस वन बाई इन्फाइनाइट प्लस वन बाई इन्फाइनाइट। तो ये तो जीरो हो गया, मगर ये क्या आ गया? इन्फाइनाइट। फिर आ गया इन्फाइनाइट। तो जो भी वैल्यू डालूंगा, डेड इक्वल टू वन टू, एक नेगेटिव वैल्यू डालते हैं, डेड इक्वल टू माइनस वन। माइनस वन डालने से कितना आ गया? माइनस वन स्क्वायर प्लस माइनस वन, माइनस वन बाई माइनस वन प्लस वन बाई माइनस वन होल क्यूब। तो ये भी क्या आएगा? ये भी एक फाइनाइट आएगा। तो इसका मतलब हुआ, जेड का वैल्यू जब मैं जीरो डालता हूँ तब एक्स ऑफ जेड क्या आता है? इन्फाइनाइट आता है। जेड का वैल्यू जब मैं इन्फाइनाइट डालता हूँ तो एक्स ऑफ जेड क्या आता है? इन्फाइनाइट आता है। तो इसका मतलब है, हमने जो दो रीजन बनाए थे, फर्स्ट रीजन क्या है? जिसमें एक्स ऑफ जेड, जेड का वैल्यू रखेंगे हम, जिस जो कि एक्स ऑफ जेड क्या आएगा? इन्फाइनाइट आएगा। सेकेंड रीजन क्या हुआ था? जेड का वैल्यू रखेंगे जहाँ पर एक्स ऑफ जेड क्या आया था, क्या आएगा? फाइनाइट आएगा। अब हम रखते हैं, अब हम इसको रखते हैं, क्या क्या वैल्यू आया देखो। x ऑफ जेड इन्फाइनाइट कब आया? जब z इज इक्वल टू जीरो, तो यहाँ पर आ गया z इज इक्वल टू जीरो। और एक बार भी इन्फाइनाइट आया कब? जब z इज इक्वल टू इन्फाइनाइट, z इज इक्वल टू इन्फाइनाइट। तो इस रीजन में मैंने दो वैल्यू रख दिया। इस रीजन में क्या आएगा? z इज इक्वल टू वन टू थ्री माइनस वन डॉट डॉट लाइक दिस एक्सेट्रा एक्सेट्रा। दैट मीन्स तो ये वैल्यू के लिए डेड x ऑफ जेड क्या आया? फाइनाइट। तो यही आपका हो गया क्या? आर ओ सी। सुनो, तो इस आर ओ सी को आप कैसे लिखोगे? आर ओ सी ऑफ एक्स ऑफ जेड इज द ऑल वैल्यू ऑफ जेड, ऑल वैल्यू ऑफ जेड एक्सेप्ट, किसके लिए? इन्फाइनाइट आया, एक्सेप्ट जेड इज इक्वल टू जीरो एंड इन्फाइनाइट। मैं एक एग्जाम्पल लिखता हूँ, आप आर ओ सी निकालो। फाइंड द डेट ट्रांसफॉर्म ऑफ एक्स ऑफ एन यहां पर मैंने आरो मार्क दे दिया, फर्स्ट में आरो मार्क दे दिया। And find the ROC. अब देखो इसको करो, हो रहा है कि नहीं हो रहा है देखो। तो इफ यू पुट द फॉर्मूला, अगर आप फॉर्मूला पुट करोगे तो एक्स ऑफ जेड कितना है? एन इज इक्वल टू माइनस इनफाइनाइट टू प्लस इनफाइनाइट एक्स ऑफ एन जेड टू द पावर माइनस एन। तो एक्स ऑफ जेड कितना हुआ? एक्स ऑफ एन जेड टू डी बाय माइनस एन। तो अभी हम फॉर्मूला डालते हैं, पहले एन का रेंज निकालेंगे। तो ये हो गया आपका एन इज इक्वल टू जीरो, फिर एन इज इक्वल टू वन, एन इज इक्वल टू टू, एन इज इक्वल टू थ्री, एन इज इक्वल टू फोर। ये आ गया आपका रेंज। तो अभी रेंज डालो, एन का रेंज कहाँ से कहाँ तक? जीरो टू फोर, एक्स ऑफ एन डेड टू दी पावर माइनस एन। फिर क्या करोगे? दिस इम्प्लाइड, अब डालो एक्स ऑफ जीरो डेड टू दी पावर माइनस जीरो प्लस एक्स ऑफ वन डेड टू दी माइनस वन, यहाँ पर नेगेटिव वैल्यू नहीं है, प्लस एक्स ऑफ टू डेड टू दी माइनस टू, एक्स ऑफ थ्री डेड टू दी माइनस थ्री, एक्स ऑफ फोर डेड टू दी माइनस फोर। उसके बाद क्या करोगे? ये एक्स ऑफ जीरो का वैल्यू डालोगे, एक्स ऑफ जीरो का वैल्यू क्या है? वन। तो वन इंटू डेड टू डी बाय जीरो प्लस एक्स ऑफ वन का वैल्यू क्या है?
101 का वैल्यू क्या है 1 इंटू डे टू डे माइनस 1 प्लस फिर आ गया क्या 2 इंटू डे टू डे माइनस 2 प्लस फिर आ गया क्या 1 इंटू डे टू डे माइनस 3 प्लस 104 का वैल्यू कितना है 3 इंटू डे टू डे माइनस 4 तो ये हो गया आपका x ऑफ z दैट इज इक्वल टू डे टू बाई जीरो 1 इंटू 1 प्लस ये हो गया आपका z इनवर्स प्लस 2 डे टू डे माइनस 2 प्लस डे टू डे माइनस क्यू प्लस 3 डे टू डे माइनस 4 तो अगर मैं इसको लिखूंगा 1 प्लस ये z इनवर्स हो जाएगा 1 बाई z प्लस ये हो जाएगा 2 बाई जेड स्क्वायर प्लस 2 बाई जेड क्यू प्लस 3 बाई जेड टू डी बाई 4 ये हो गया आपका x ऑफ z फाइनल वैल्यू ऑफ x ऑफ z ये आपका आ गया आंसर। मगर हमको क्या निकालना है फिर आर ओ सी निकालना है। अब क्या करेंगे हम z का सारी वैल्यू डालेंगे देखेंगे किस वैल्यू के लिए फाइनाइट आ रहा है और किस वैल्यू के लिए इन्फाइनाइट आ रहा है। तो देखो डेड इक्वल टू 1 डालो 2 डालो 3 डालो माइनस 1 डालो माइनस 2 डालो माइनस 3 डालो सबके लिए क्या आएगा सबके लिए फाइनाइट आएगा। मगर डेड इक्वल टू 0 डालो और डेड इक्वल टू इन्फाइनाइट डालो देखो इन दोनों में से कौन सा आ रहा है। पहले डालेंगे डेड इक्वल टू 0 डेड इक्वल टू 0 डालने से एक्स ऑफ डेड कितना आ जाएगा 1 प्लस ये हो जाएगा 1 बाई 0 2 बाई 0 फिर 2 बाई 0 फिर 3 बाई 0 अरे 2 नहीं ये 1 ना 1 है ये 1 बाई 0 हाँ अच्छा ये क्या है इनफाइनाइट ये भी क्या है इनफाइनाइट ये भी क्या है इनफाइनाइट ये भी क्या है तो आ गया 1 प्लस इनफाइनाइट कितना आया इनफाइनाइट। अब जेड इक्वल टू इनफाइनाइट डालो जेड इक्वल टू इनफाइनाइट डालने से एक्स ऑफ जेड क्या आ जाएगा 1 प्लस 1 बाई इनफाइनाइट प्लस 2 बाई इनफाइनाइट ये जेड की जगह मैंने क्या डाल रहा हूँ जेड की जगह वैल्यू डाल रहा हूँ प्लस अगेन 1 बाई इनफाइनाइट प्लस 3 बाई इनफाइनाइट समझ में आया। अब देखो इसका वैल्यू क्या है 0 इसका वैल्यू क्या है 0 इसका वैल्यू भी 0 इसका वैल्यू भी 0 तो 1 प्लस 0 इज इक्वल टू 0 तो ये जो ए सॉरी 1 प्लस 0 इज इक्वल टू 1 ये भी क्या आ गया फाइनल आ गया। तो डेड का एक वैल्यू के लिए इनफाइनाइट आया बाकी सारे वैल्यू के लिए क्या आ गया फाइनाइट। तो फिर अगर मैं रीजन तैयार करूंगा तो यहाँ पर क्या आएगा लेफ्ट रीजन में कौन आएगा लेफ्ट रीजन में इन्फाइनाइट का वैल्यू आएगा इन्फाइनाइट किस में आ रहा है डेड इज इक्वल टू 0 में बाकी सब में क्या आ रहा है डेड इज इक्वल टू इन्फाइनाइट में भी फाइनाइट आ रहा है 1 2 3 माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 सारे में क्या आ रहा है फाइनाइट आ रहा है इसनो तो सिर्फ किसके लिए इन्फाइनाइट आ रहा है डेड इज इक्वल टू 0 के लिए इन्फाइनाइट आ रहा है। तो अगर आप लिखोगे व्हाट इज आर ओ सी तो हाउ टू डिफाइन द आर ओ सी नाउ now it is all the value of z except z is equal to 0 z का सारे वैल्यू ले लेंगे किसको छोड़ के 0 को छोड़ के तो यही रीजन है आपका आर ओ सी मैंने बोला था किसके लिए एक्सेलरेट क्या आएगा एक्जेक्ट फाइनाइट आएगा यही रीजन है आपका आर ओ सी तो आर ओ सी में सारे वैल्यू डेड का रहेंगे मगर कौन नहीं रहेगा डेड इक्वल टू 0 नहीं रहेगा तो इसलिए मैंने लिख दिया ऑल द वैल्यू ऑफ डेड आर ओ सी में आएगा ऑल द वैल्यू ऑफ डेड एक्सेप्ट डेड इक्वल टू 0